अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू मोटो टॉक्स बाय खालिद खान वर्कशॉप। आज की वीडियो में हम आपको दिखाते हैं हम जो इंजन बे की ड्रेसिंग करवाते हैं, इंजन सेट करवाते हैं गाड़ी में। तो अपनी गाड़ी के लिए करवाए आपको दिखाते हैं जस्ट एज अ सैम्पल। आप देख सकते हैं इस पे येलो पेंट हुआ है, पर्पल हुआ है और पर्ल वाइट हुआ है, लेकिन उसमें शेड्स भी है। आपको देखेंगे धूप में आपको ये डिफरेंट शेड्स में लगेंगे। और ये साथ में ये 7 के भी काम स्टार्ट है, इसको भी अभी सेट करवा रहे हैं। इसकी भी ड्रेसिंग होगी, इसमें क्रोम टच भी होगा 7 के में, उसमें भी क्रोम का टच है लेकिन थोड़ा बहुत। और ये हम फिर तैयार करवा के इस इंजन में रखवाएंगे। आप देख सकते हैं, इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं, हमारे साथ रहिए।